दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग। मैं फिर से लाया हूँ आप लोगों के लिए एक नया वीडियो। तो आप लोग देख ही सकते हो, एक ट्रॉली 275 ट्रैक्टर के साथ, महिंद्रा 275 ट्रैक्टर के साथ एक ट्रॉली दलदल में फंस चुका है अभी। तो ये गिल्ला जगह था, नीचे गिल्ला ऊपर सूखा, तो इसमें फंस चुका है। गाड़ी किसी तरह से बाहर नहीं आ रहा, बार बार फंस रहा है। पूरा वीडियो में आप लोग देख ही पाओगे ये कितना ज़्यादा फंस रहा है। पूरा वीडियो देखिए, और वीडियो को देखने के साथ साथ इस भाई का वीडियो को लाइक कीजिए। भाई एक लाइक से क्या जाएगा आप लोगों का, तो एक लाइक कीजिए, लाइक से मोटिवेशन मिलता है हम लोगों को। और इस भाई के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए। तो ये जो महिंद्रा जुबा ट्रैक्टर से उठाएंगे हम लोग, मेरा जो जुबा ट्रैक्टर है वो उठाएगा, लेकिन इस पे यहाँ पे जो मिट्टी है यहाँ पे बार बार फंस रहा है, ट्रैक्टर बार बार फंस रहा है। देख लेंगे आप लोग। पहले तो जो छोटा क्लिप दिया है, शॉर्ट क्लिप, उसमें आप लोग समझ चुके हैं कितनी बार फंसा है ये ट्रैक्टर। टोचिन से बंधा ही हुआ है, बार बार फंस रहा है इसलिए। तो अभी इसको उठाने के प्रयास करेंगे और पूरा वीडियो दिखाएंगे आप लोगों को कि कैसे उठाया हम लोगों ने 275 और कैसे डाला मछली का चारा है, मछली का दाना जो है तो उसको तालाब में डालना, मछली का चारा पूरा तालाब में डालना है। तो इस भाई के वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को जरूर दबाइए और वीडियो को देखने के साथ साथ लाइक कीजिए। लाइक से हम लोगों को मोटिवेशन मिलता है। इस दोस्त की एक चैनल पे एक लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए पूरा वीडियो देखें।
बिन्ना এটাকে তো यह देखिए दोस्तों, ये जगह कितना नरम है, हर जगह बैठ रहा है चक्का, पीछे का चक्का हर जगह पे बैठ रहा है, क्योंकि ट्रॉली लोड हुआ है इसलिए हर जगह बैठ रहा है चक्का। तो ये देखिए जगह पूरा ख़राब हो चुका है। अभी किसी तरह से कोशिश करेंगे कि इस बार फेंक दे ट्रॉली, इसी तरह जाए। ये इस बार नहीं गया तो इसको इंजन को चेंज करके लगा देंगे जुबा के अंदर, फिर फेंकेंगे इसको आगे। तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें। गाड़ी